ଭୁଶୁଡ଼ିଲା ନିର୍ମାଣାଧୀନ ବ୍ରିଜ୍ର ସ୍ଲାବ୍ ଜଣଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ ହୋଇଥିବା ବେଳେ ଆହତ ହୋଇଛନ୍ତି ତିନି ଜଣ। ନବରଙ୍ଗପୁର ଜିଲ୍ଲା ଉମରକୋଟ ବ୍ଲକର ବଡ଼କୁମାରୀ ଗାଁ ତାଲାପଦରଠାରେ ନିର୍ମାଣାଧୀନ ପୋଲର ସ୍ଲାବ୍ ଭୁଶୁଡ଼ି ପଡ଼ିଛି। ମୃତକ ହେଲେ ଗ୍ରାମ୍ୟ ଉନ୍ନୟନ ବିଭାଗର ଜଣେ ଚତୁର୍ଥ ଶ୍ରେଣୀ କର୍ମଚାରୀ। ଗୋପ ବ୍ଲକ ଆମ୍ବିଳି ଗାଁରେ ଡିନାମାଇଟ୍ ବ୍ଲାଷ୍ଟିଂ ଦ୍ୱାରା ଫାଟିଲା ଘର। ଆଲ୍ଫା ଜିଓ ଇଣ୍ଡିଆ ଲିମିଟେଡ୍ ନାମକ ସର୍ଭେ ସଂସ୍ଥା ଦ୍ୱାରା ବୋରିଂ କରାଯାଇ ବ୍ଲାଷ୍ଟିଂ ବେଳେ ଘର ଫାଟିଥିବା ଜଣାପଡ଼ିଛି। ଗାଁରେ ଉତ୍ତେଜନା ଦେଖାଦେଇଛି, ଏହାସହ କ୍ଷତିପୂରଣ ଦାବି କରାଯାଇଛି। ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ ସାଂଗଠନିକ ଜିଲ୍ଲାର ଯୁବ ଛାତ୍ରଙ୍କୁ ନେଇ ନେତୃତ୍ୱ ସମ୍ମିଳନୀ ଅନୁଷ୍ଠିତ ହୋଇଛି। କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମରେ ବହୁ ବିଜେଡି ବିଧାୟକଙ୍କ ସମେତ ବିଭିନ୍ନ ବ୍ଲକର ଯୁବ ଓ ଛାତ୍ର ଜନତା ଦଳ କର୍ମକର୍ତ୍ତା ଯୋଗ ଦେଇଥିଲେ। ତୃଣମୂଳ ସ୍ତରରୁ ଯୁବ ଓ ଛାତ୍ରମାନଙ୍କୁ ସାମିଲ କରିବା କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମର ଲକ୍ଷ୍ୟ। ଘରେ ଘରେ ବୁଲି ଲୋକଙ୍କୁ ବେଟି ବଚାଓ ବେଟି ପଢ଼ାଓ ବିଷୟରେ ସଚେତନ କରିବ ସାଲ୍ୟୁଟ୍ ତ୍ରିରଙ୍ଗା। ଏନେଇ କଟକରେ ସାଲ୍ୟୁଟ୍ ତ୍ରିରଙ୍ଗାର ଓଡ଼ିଶା ଶାଖା ପକ୍ଷରୁ ଏକ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମର ଆୟୋଜନ କରାଯାଇଥିଲା। ଆଇନଜୀବୀ ତଥା ବିଜେପି ନେତ୍ରୀ କଳ୍ପନା ପଟ୍ଟନାୟକଙ୍କ ନେତୃତ୍ୱରେ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଆୟୋଜିତ ହୋଇଥିଲା। କଟକ ମହାଙ୍ଗା ମୂଳବସନ୍ତ ପଞ୍ଚାୟତ ସଚେତନ ନାଗରିକ ମଞ୍ଚ ପକ୍ଷରୁ ତ୍ରିନାଥ ଛକରେ ବିଜେପି ବିରୋଧରେ ନାରାବାଜି। ମହାଙ୍ଗା ଡବଲ ମର୍ଡର ଘଟଣାରେ ବିଜେପିକୁ ଦୋଷାରୋପ କରିବା ଏବଂ ଆଇନମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ବିରୋଧରେ କହୁଥିବାରୁ ଏହାକୁ ବିରୋଧ କରାଯାଇଛି। ଋଣଭାର ସୁଝି ନପାରି ଆତ୍ମହତ୍ୟା ଅଭିଯୋଗ। ବାଲେଶ୍ୱର ଜିଲ୍ଲା ସୋର ଥାନା ମାଣତ୍ରୀ ଅଞ୍ଚଳରୁ ଆସିଛି ହୃଦୟ ବିଦାରକ ଘଟଣା। ମାଣିତ୍ରୀ ପଞ୍ଚାୟତ ମହନ୍ତ ସାହିର ରବୀନ୍ଦ୍ର ପରିଡ଼ା ଝିଅ ବାହାଘର ପାଇଁ ଋଣ କରିଥିଲେ ପରେ ଜୁଲମ ସହି ନପାରି ଆତ୍ମହତ୍ୟା କରିଥିବା ଅଭିଯୋଗ ହୋଇଛି। କେନ୍ଦ୍ରାପଡ଼ା ଜିଲ୍ଲାପାଳ ଅମ୍ରିତ ଋତୁରାଜଙ୍କ ଅଚାନକ ପରିଦର୍ଶନ। ମାର୍ଶାଘାଇ ଗୋଷ୍ଠୀ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ କେନ୍ଦ୍ର ପରିଦର୍ଶନ କରି ଡାକ୍ତରମାନଙ୍କ ସହିତ ଆଲୋଚନା କରିଥିଲେ। ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ କେନ୍ଦ୍ରରେ ରୋଗୀ ସେବାକୁ ଗୁରୁତ୍ୱ ଦେବାକୁ ଡାକ୍ତରଙ୍କୁ ପରାମର୍ଶ ଦେଇଛନ୍ତି। ଏଟିଏମ୍ ଭିତରେ ମାଡ଼ ମାରି ଯୁବକଙ୍କଠାରୁ 35,000 ଟଙ୍କା ଲୁଟ୍ ଅଭିଯୋଗ। ବାଲେଶ୍ୱର ଜିଲ୍ଲା ସୋର ଥାନା ସାଉଡ଼ ଅଞ୍ଚଳରେ ଘଟିଛି ଘଟଣା। ଯୁବକଙ୍କ ଲାପଟପ୍ ଭାଙ୍ଗି ଦେଇଛନ୍ତି ଦୁର୍ବୃତ୍ତ। ସୋର ଥାନା ପୋଲିସ ଘଟଣାର ତଦନ୍ତ କରୁଛି। ଶ୍ରୀମନ୍ଦିରକୁ 3 ସେଟ୍ ସୂର୍ଯ୍ୟ ଚନ୍ଦ୍ର ଦାନ କଲେ ଶ୍ରଦ୍ଧାଳୁ। ପୁରୀ ଶ୍ରୀମନ୍ଦିର ମୁଖ୍ୟ କାର୍ଯ୍ୟାଳୟରେ ମୁଖ୍ୟ ପ୍ରଶାସକ ଉପସ୍ଥିତିରେ ଭୁବନେଶ୍ୱର ପଦ୍ମଚରଣ ପାତ୍ର ଏହା ଦାନ କରିଛନ୍ତି। ନିଜ ପରିବାର ସହ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟରେ ଏହା ଦାନ କରିଛନ୍ତି ପଦ୍ମଚରଣ। ଆଠମଲ୍ଲିକ ମାଧପୁରଠାରେ ସ୍ୱାଗତ ରଞ୍ଜନ ସ୍ମାରକୀ ଆନ୍ତଃ ଜିଲ୍ଲା ଫୁଟବଲ ପ୍ରତିଯୋଗିତା ଉଦ୍ଘାଟିତ। ଏଥିରେ କଟକ, ଅନୁଗୁଳ, ସୋନପୁର, ରାଉରକେଲା, ସମ୍ବଲପୁର, ଢେଙ୍କାନାଳ, ବରଗଡ଼ ଓ ଫୁଲବାଣୀ ଦଳ ଅଂଶଗ୍ରହଣ କରିଛନ୍ତି। ପ୍ରଥମ ଦିନ ଖେଳରେ ଅନୁଗୁଳ କଟକକୁ 1-0 ଗୋଲ୍ରେ ପରାସ୍ତ କରିଛି। ସହ ପ୍ରାୟୋଜକ ରିଚ୍ ଏକ୍ସପର୍ଟ ରିଚ୍ କ୍ରେମ୍ ଏହି କଲର୍ରେ ଅଛି ଯତ୍ନ। ରେଜିଷ୍ଟର କରନ୍ତୁ, ନିଜେ ଅନୁଭବ କରନ୍ତୁ ଓଡ଼ିଆ ମ୍ୟାଟ୍ରିମନି। ବ୍ରୁଲାକ୍ କ୍ୱିକ୍ ଡ୍ରାଇ, ପିୟୁ ଏନାମେଲ୍ ଫୋମ୍, ଜେନ୍ସନ୍ ଏଣ୍ଡ ନିକୋଲସନ୍ ପେଣ୍ଟସ୍। ନମସ୍କାର, ଭାରତ ଆର୍ ଟେନ୍ କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି, ମୁଁ ସନେତା। ପ୍ରଥମେ ହେଡ୍‌ଲାଇନ୍ସ। ଲାଲଚନ୍ଦ ଜୁଏଲର୍ସ, ରୂପରେ ଯେମିତି ଗୋଡ଼ରେ ବି ସେମିତି। ହରିୟାଣା ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ କିଷାନ ମହାପଞ୍ଚାୟତ ଭଣ୍ଡୁର। କର୍ଣ୍ଣଲ ସଭାସ୍ଥଳକୁ ଭାଙ୍ଗି ରୁଜି ଛିନ୍ଛତ୍ର କଲେ ଆନ୍ଦୋଳନକାରୀ, ଅଟକାଇ ପାରିଲାଣି ବ୍ୟାପକ ପୋଲିସ ଫୋର୍ସ। କଂଗ୍ରେସକୁ ଦାୟୀ କଲେ ମନୋହର ଲାଲ ଖଟ୍ଟର, କହିଲେ ଏହା ଚାଷୀଙ୍କ କାର୍ଯ୍ୟ ହୋଇନପାରେ। ଟିକାକରଣ ପ୍ରସଙ୍ଗରେ କାଲି ସବୁ ରାଜ୍ୟ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ସହ ଆଲୋଚନା କରିବେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ। ଦିଲ୍ଲୀରେ ପ୍ରଥମେ 3 ଲକ୍ଷ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟକର୍ମୀଙ୍କୁ ଟିକା, 99 ସାଇଟ୍ରେ ହେବ ଟିକାକରଣ। ସେପଟେ ପଶ୍ଚିମବଙ୍ଗ ପାଇଁ ମାଗଣା ଟିକା ଘୋଷଣା କଲେ ବିଡି। ଇଣ୍ଡୋନେସିଆରେ ଦୁର୍ଘଟଣାଗ୍ରସ୍ତ ବୋଇଂ ବିମାନର ବ୍ଲାକ୍ ବକ୍ସ ଠାବ, ଖୁବ୍ ଶୀଘ୍ର ହେବ ଉଦ୍ଧାର। ବିମାନର ଭଗ୍ନାବଶେଷ ଓ ମାନବ ଶରୀରର କିଛି ଅଂଶ ମିଳିବା ପରେ ସମସ୍ତ ଯାତ୍ରୀଙ୍କ ମୃତ୍ୟୁ ଘଟିଥିବା ଆଶଙ୍କା। ସିଡ୍ନୀରେ ଭାରତୀୟ କ୍ରିକେଟ୍ ସିରାଜଙ୍କ ପ୍ରତି ଦର୍ଶକଙ୍କ ବର୍ଣ୍ଣ ବୈଷମ୍ୟ ଆକ୍ଷେପ, ଗୁରୁତର ସହ ନେଲା ଆଇସିସି କ୍ରିକେଟ୍ ଅଷ୍ଟ୍ରେଲିଆକୁ ରିପୋର୍ଟ ତଲବ। ଘଟଣାକୁ ନିନ୍ଦା କଲେ କୋହଲିଙ୍କ ସମେତ ବହୁ ଖେଳାଳି। ଏୟାର ଇଣ୍ଡିଆର ମହିଳା ପାଇଲଟଙ୍କ ଐତିହାସିକ ଉଡ଼ାଣ। ସାନ୍ ଫ୍ରାନ୍ସିସ୍କୋରୁ ଉତ୍ତର ମେରୁ ଆଟ୍ଲାଣ୍ଟିକ୍ ରୁଟ୍ରେ ବିମାନ ଚଳାଇ ଆସୁଛନ୍ତି ବେଙ୍ଗାଳୁରୁ। 17 ଘଣ୍ଟାର ନନ୍ଷ୍ଟପ୍ ଉଡ଼ାଣ, କାଲି ଭୋର ସମୟରେ ଅବତରଣ। ଆମ ନାରୀ ଶକ୍ତି, କହିଲେ ହରଦୀପ ସିଂ ପୁରୀ। ଏବଂ ଆନ୍ଦୋଳନକାରୀ ଚାଷୀଙ୍କ ସମ୍ମାନରେ ଘାଜିପୁର ସୀମାରେ କୁସ୍ତି ପ୍ରତିଯୋଗିତା, ଭାଗ ନେଲେ 50ରୁ ଅଧିକ ପ୍ରତିଯୋଗୀ। ଉତ୍ତରପ୍ରଦେଶ, ପଞ୍ଜାବ, ଦିଲ୍ଲୀ, ହରିୟାଣା ଓ ରାଜସ୍ଥାନର କୁସ୍ତି ଯୋଦ୍ଧାଙ୍କୁ ନେଇ ହୋଇଥିଲା ଆମନ୍ତ୍ରଣ।
विस्तृत खबर कासिबा हरियाणा मुख्यमंत्री किसान महापंचायत भंडूर समावेश स्थल को भांगी देले आंदोलन करी चासी मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर पहुंचा पूर्व छिनछत्र होगला सभास्थल बैरिकेड भांगी देले सभा मंच चेयर टेबुल फिंगी देले पुलिस धस्ताधस्ती करी सभास्थल को खिनभिन करदे चपर में आसीथिबा मनोहर लाल खट्टर एभली दृश्य देखी अवतरण करिनथिले एहुछि सही समय दृश्य हरियाणा कर्नल निकट में किसान महापंचायत डाकी खट्टर नुआ कृषि आईन में चाषीों पर कौन उपकारिता रही जन किंतु आंदोलनकारी खट्टर सभा को भंडूर करने को योजना करते हजार हजार संख्यार आंदोलनकारी माड़ आसी कर्नल बाटर पुलिस ब्यारिकेड भांगी पुलिस टीयर गैस और पाणीमाड़ सत्वे सभास्थल निकट में पहुंची जाते सभास्थल को सुरक्षा देवाई बहु संख्यार पुलिस मुतयन होते भी से अटक पार घटना कांग्रेस को दायी करिसंती मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर यह चाषी कार्य नुहे बोली से कहिसंती चाषी केबे एभली करि परिबे नाही बोली कहिसंती खट्टर 5000 लोक ताको सुनिबा पे अपेक्षा करथिले किंतु ताहा कराई दिया गला नाही ए घटना पई से सीधा सळख कांग्रेस को दायी करिसंती मेरा तो क्या मैं समाज का प्रतिनिधि हूं जनता का प्रतिनिधि हूं मेरी कोई मरोड़ नहीं है मुझे तो जनता के आशीर्वाद से यह स्थान अगर मिला है तो ये जनता की अगर मरोड़ों निकालनी है तो उनके सामने आ जाएगी उसमें कहीं कोई देरी नहीं लगेगी इसलिए अब वो बहुत ज्यादा एक्सपोज होते जा रहे हैं और इस आंदोलन के पीछे अगर हाथ है तो मैं समझता हूँ कांग्रेस पार्टी का बड़ा हाथ है कम्युनिस्टों का बड़ा हाथ है तो ये सारे लोगों को भी इस बात का ध्यान में आता है कि ये कोई तौर तरीका नहीं है क्योंकि कांग्रेस के लगातार वक्तव्य इस प्रकार के आ रहे हैं उकसाने के सबके सामने हैं और जो नेता इनके जितने भी आंदोलन पर बैठे हैं और जो बातचीत में भी जाते हैं वो सब कम्युनिस्ट विचारधारा के हैं वो कम्युनिज्म जिसका नेस्तनाबूद हो गए बंगाल में हो गए चाइना में हो गए रूस में हो गए आज ये पैर पसारने के लिए लगे हुए हैं कि इन आंदोलनों के माध्यम से हम यहाँ पैर जमा लेंगे तो इनको भूल जाना चाहिए तो इसलिए मित्रों आज का ये जो घटनाक्रम है इसका मैं निंदा करता हूँ इसकी और जिन्होंने आयोजन किया उनका मैं आभार प्रकट करता हूं चाहे वहां की जनता है गांव की जनता है उस इलाके की जनता है चाहे वो कार्यकर्ता है नहीं नहीं अभी कोई डेडलाइन तो नहीं है सरकार ने हमारे साथ सभी संगठनों के साथ जो वहां गए थे मीटिंग में उसके साथ सहमति बना के 15 तारीख तय की है तो जो अगर 15 तारीख रखी हुई तो फिर डेडलाइन कहाँ डेडलाइन तो है नहीं ये जरूर बात है कि सरकार अभी संशोधन पे अड़ी हुई है जिद पे अड़ी हुई है तो हम कह रहे हैं कि इनको रिपील करो बात यहाँ रुकी हुई है और कोई डेडलाइन नहीं है बिल्कुल बिल्कुल हमारी तो वही मांग है कि इन सभी कृषि कानूनों को आप रिपील करें तो इसमें संशोधन की कोई बात नहीं है वही बात जब भी हम अभी भी जब जाएंगे 15 को यही बात रहेगी प्रधानमंत्री का तारीख घोषणा पर आरंभ हो जाएगी टीकाकरण काउंटडाउन असंता 16 तारीख रे देश रे आरंभ हेबो बहु प्रतीक्षित कोविड टीकाकरण या पूर्व आसंता काली सब राज्य केन्द्र शासित अंचल मुख्यमंत्री मानक सहित आलोचना करिवे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपराह 4 कार्यक्रम रही टीकाकरण नहीं प्रधानमंत्री आलोचना करिवे टीकाकरण समय पाखोथिबा बेले प्रस्तुति चूड़ांत पर्याय पहुंची खूब शीघ्र टीका वितरण आरंभ हो दुई पर्यायर ड्राई रन सरी देश में 2 टीकार आरंभ हो वैक्सीनेशन सेरम टीका कोविशील्ड और भारत बायोटेक टीका कोवैक्सीन प्रथम पर्यायर स्वास्थ्यकर्मी और आगधाड़ी कोविड योद्धा को टीका दिया प्रथम पर्यायर देशर 3 कोटी लोक टीका दिया द्वितीय पर्यायर वयस्क और जटिल रोग में आक्रांत व्यक्ति को टीका दिया टीकाकरण सब राज्य प्रस्तुति चूड़ांत कर टीकाकरण प्रथम राज्य भाव सूची घोषणा कर दिल्ली 16 टीकाकरण आरंभ हेले प्रथम केवल स्वास्थ्यकर्मी को टीका दिया कोविड योद्धा को टीका दिया स्वास्थ्यकर्मी माने हॉस्पिटल रे टीका नेबे प्रथम पर्यायर दिल्ली में 99 स्थान में टीका दिया 36 सरकारी हॉस्पिटल और 53 घरोई हॉस्पिटल दिल्ली में 12 किंबा 13 तारीख में टीका पहुंचा प्रथम 2 राउंड में दिल्ली 9 लाख लोक टीका दिया 3 लाख स्वास्थ्यकर्मी और 6 लाख सम्मुख भाग कर्मी एम अच्छा सुरक्षाकर्मी परवर्त पर्यायर 42 लाख लोक टीका दिया 50 वर्ष ऊर्ध्व और जटिल रोग में पीड़ित को यह पर्यायर टीका दिया अंपटे पश्चिमबंगवासी आज मागणा टीका घोषणा कर मुख्यमंत्री ममता बनर्जी दिल्ली के अंदर 89 साइट्स को फाइनलाइज किया गया फर्स्ट फेज के लिए केंद्र सरकार ने 5000 पूरे देश के अंदर साइटें फाइनल की और दिल्ली से कहा गया था कि आप 89 अपनी जगह चिन्हित कर लीजिएगा
तो दिल्ली सरकार ने 89 हॉस्पिटल्स को चिन्हित किया है, जिसमें से 36 गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स हैं और 53 प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं। तो हमने अभी जो फर्स्ट स्टार्ट किया है वो सारे हॉस्पिटल्स में कर रहे हैं, क्योंकि साइट्स बहुत कम थी शुरू, हमने तैयारी तो 1000 तक की हुई है। तो 89 साइट्स हैं, सारे के सारे हॉस्पिटल्स में हैं और 16 तारीख से इसको स्टार्ट किया जाएगा। फेज के अंदर हेल्थ केयर वर्कर्स का सबसे पहले किया जाएगा और वही प्रोटोकॉल है, बताया गया हेल्थ केयर वर्कर्स, फ्रंटलाइन वर्कर्स, देन 50 ईयर्स से अबव। संख्या का क्या होता है कि पहले अंदाजा लगाया गया था कि भाई हेल्थ केयर वर्कर्स 3 लाख से ज्यादा होंगे, 4 लाख होंगे या 4.5 लाख होंगे, तो 2,25,000 के करीब रजिस्ट्रेशन हुआ है। तो नंबर्स, टीचर्स के जो नंबर जुड़ेंगे उससे कोई खास फर्क पड़ेगा नहीं, उतने के अंदर हो जाएगा। दुर्घटनाग्रस्त इंडोनेशिया बोइंग विमान ब्लैक बॉक्स ठाब है, खूब शीघ्र उद्धार हो। विमान भग्नावशेष एवं मानव शरीर किसी अंश और पोषाक मिली, भग्नावशेष मिलवा पर समस्त यात्री मृत्यु घटी आशंका। गतकाली जाकर्ता विमान बंदर उड़ाण 4 मिनिट पर निखोज हो जाता एयरबस। दुर्घटनाग्रस्त इंडोनेशिया विमान दुईटी ब्लैक बॉक्स ठाब हो, खूब शीघ्र उद्धार करा जीवो बोली इंडोनेशिया ट्रांसपोर्ट सेफ्टी कमिटी मुख्य कहते। ब्लैक बॉक्स ठाब होगा पूर्व समुद्र गर्भर मिलता विमान किसी भग्नावशेष। जाकर्ता द्वीपपुंज तटे 23 मीटर तलु उद्धार हो भग्नावशेष, यह जाकर्ता बंदर को अणा जा। मनीष शरीरर किसी अंश और पोषाक मिली, मृतदेह चिह्नट करने को डीएनए नमूना पठाइवा को यात्री पर अनुरोध कर पुलिस। गतकाली विमान निखोज होगा परे परे उद्धार कार्य आरंभ होता, नियोजित होते 10 रु अधिक जहाज। विमान भग्नावशेष मिलवा पर सबु यात्री मृत्यु घटी आशंका कर। गतकाली इंडोनेशियार स्थानीय समय अपराह 2:36 उड़ाण भरी श्री विजय यार विमान बोइंग 737-500। विमान 50 जन यात्री और 12 जन क्रू सदस्य को मिसाई मोट 62 जन थे, समस्त यात्री इंडोनेशियार। राजधानी जाकर्तारु पश्चिम कालीमंटांड पंटाइनेक अभिमुखे बाहरी विमान 4 मिनिट भितर 10,900 फुट ऊपर को उठी, तळकु खसिबा आरंभ करथिला। 21 सेकंड परे रडार सहित जोगाजोग विच्छिन्न हो जाइथिला, अदृश्य हो जाइथिला आकाश मार्गरे। ब्लैक बॉक्स उद्धार हेबा परे जणा पड़िबो दुर्घटनार कारण कौन, एहा एक विलंबित प्रक्रिया। तेबे विमानटी निखोज हेबा पूर्वरु भूल दिगरे यात्रा करथिबा जणा पड़िछि, निर्धारित रूट्रे नजाइ काहीकि उत्तर पश्चिम दिगकु जाउछो बोली जोगाजोग विच्छिन्न हेबार किछि सेकेंड पूर्वरु पचारिथिला एयर ट्राफिक कंट्रोल। विमानरे 2 जन दक्ष पायलट थिबा सत्वे काहीकि दुर्घटनाग्रस्त हेला तार विभिन्न दिग उपरे अनुधान होउछि। तेबे विमानटी 27 वर्षर पुरुणा बोली जणा पड़िछि। 2018 परे इंडोनेशियार एहा सबुठु बड़ विमान दुर्घटना। 2018 बोइंग 737 MAX विमान जाभा समुद्र में खसी पड़ा, एथिरे 199 जन मृत्यु घटी। ब्यूरो रिपोर्ट, कलिंग टीवी। बापा ना मोर किसी अधिक ध्यान रखती खरा बेटर ना ओडिया मैट्रिमोनी भी किसी कम नुहे, मोर प्रोफाइल और फोटो के देखी पारे यार पूरा कंट्रोल मते दे, ये मोर सेफ्टी रो पूरा ध्यान रखे। रजिस्टर करंतु, निजे अनुभव करंतु ओडिया मैट्रिमोनी। विवाहर बंधन पवित्र ओ अतुटनीय, एई बंधन को सेलिब्रेट करंतु लालटेन ज्वेलर्स रो वेडिंग कलेक्शन सहित, आउ 5 स्टैंडर्ड गोल्ड ज्वेलरी रो मेकिंग चार्जेस फ्लैट रुपीस 375 पर ग्राम, डिजाइनर गोल्ड ज्वेलरी रो मेकिंग चार्जेस फ्लैट रुपीस 475 पर ग्राम, एवं एंटिक एंड टेम्पल कलेक्शन गोल्ड ज्वेलरी रो मेकिंग चार्जेस फ्लैट रुपीस 575 पर ग्राम, ता सहित डायमंड ज्वेलरी उपरे पांतु फ्लैट 20% ऑफ, सिल्वर ज्वेलरी रो मेकिंग चार्जेस उपरे फ्लैट 50% ऑफ, ब्रांडेड वॉचेस उपरे पांतु फ्लैट 15% ऑफ, तर्तावली लागू। आपण को स्वागत लालचंद ज्वेलर्स रो ईस्टर्न इंडिया रो सबुठू बड़ो शोरूम रघुनाथपुर मास्टर कैंटीन एवं कैंटोनमेंट रोड कटक। शीघ्र सुखी जाए और चमक भी दे थाए जेम्सन एंड निकोलसन क्विक ड्राइंग TUNML जेम्सन एंड निकोलसन पेंट्स।
Simlipal National Park and Tiger Reserve. The land that let us explore the unexplored, gave us the feel of the wild, made us dance to the beat of the jungle, and brought my mom and me closer. Odisha, India's best kept secret. Thank you. क्या जरूरत थी? सही तो था? वो आज वोल्टेज लो है, कल बैटरी फूल रही है, सही बैकअप ही नहीं दे रही है। बस अब नो भागदौड़। ऐसी वैसी बैटरी और इन्वर्टर की भागदौड़ से बचिए। अमेज के हाई परफॉर्मेंस वाले बैटरी और इन्वर्टर लीजिए, लाइफ में टेंशन मत लीजिए। सिडनी ने भारतीय क्रिकेटरों प्रति वर्ण वैषम्य आक्षेप, मोहम्मद सिराज को किसी दर्शक खराब शब्द व्यवहार सहित दुर्व्यवहार प्रदर्शन आपत्ति उठाई मोहम्मद सिराज घटना को गुरुतर सह नेछि आईसीसी। क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया को रिपोर्ट तलब होइछि, तदंत निर्देश देछि ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट बोर्ड। सेपटे एही घटना को विराट कोहली समेत बहु क्रिकेटर और पूर्वतन खेलाड़ी कड़ा भर्सना करिछन्ति। सिडनी रे भारतीय क्रिकेटर को असम्मान, मोहम्मद सिराज को प्रति वर्ण वैषम्य आक्षेप। गैलरी में बसिथिबा किछि विश्रुंखलित दर्शक देखाइछंती ओशोभनीय आचरण। बाउंड्री रे फिल्डिंग बेले अपशब्द व्यवहार कले दर्शक, एहाकु नै आपत्ति उठाइले भारतीय खेलाड़ी। अंपायर को दृष्टि आकर्षण करथिले अधिनायक अजिंक्य रहाणे। सिडनी क्रिकेट ग्राउंड रे एभली घटना सामना को आसीथिला। 10 मिनिट पई स्थगित रखा जाइथिला मैच, शेषरे 6 जण दर्शक को स्टेडियम रु विदा करा जाइथिला। The people on the lower tier of the stands, they have been quite nasty. They have been hurling abuses as well. But this is a time where they've actually gone one step higher and used racial abuses. And like we already mentioned, there was an official complaint that we lodged yesterday, and the umpires also mentioned that we must bring it to their notice as it happens on the field, and then they'll be able to take action. And it is definitely not acceptable in this day and age where we've come through. We've seen a lot, right? We evolved as a society, and sometimes I think this roots back to the upbringing and the way one sees. So this must be definitely dealt with iron fist, and we must make sure that it doesn't happen again. भारतीय खेलाड़ी का प्रति वर्ण वैषम्य आक्षेप अभियोग नहीं दुख प्रकाश करिबा सहित घटनार तदंत निर्देश देछि क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया। सविशेष रिपोर्ट मागिछि अंतर्जातीय क्रिकेट महासंघ। ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट बोर्ड को रिपोर्ट तलब करिछि आईसीसी। क्रिकेट रे वर्ण वैषम्य आक्षेपर कौनसी स्थान नहीं बोली कहिछन्ति आईसीसी मुख्य मनु साहनी। पहली बात तो ये इसलिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि हम यहाँ के भी बच्चों को उसी तरीके की सुविधाएं देना चाहते हैं जिस तरीके से जब प्राइवेट स्कूल में बच्चे जाते हैं उनको सुविधाएं मिलती हैं। और हर व्यक्ति जिसने इस देश का नाम रोशन किया उसकी शुरुआत ऐसी किसी मैदान ऐसी किसी फैसिलिटी से हुई है। जी हाँ, बिल्कुल मुफ्त में उनको कोचिंग मिलेगी और 3 बैचेज में कोचिंग दी जाएगी। तो हम ये चाहते हैं कि बच्चे अपने भविष्य को सुधारें, देश का नाम रोशन करें और अपने माता पिता का नाम भी रोशन करें। बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं है, बहुत गलत चीज़ है, क्योंकि रेशियल अब्यूज कहीं पर भी नहीं होना चाहिए। और कई बार जब इंडिविजुअल्स के अगेंस्ट रेशियल अब्यूज होता है तो वो बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं है और कहीं ना कहीं स्ट्रिक्ट लॉज और स्ट्रिक्ट एक्शंस होने चाहिए। गतकाली भी बोलिंग करिबा बळे मोहम्मद सिराज और जसप्रीत बुमराह को किसी दर्शक अपशब्द व्यवहार करने सहित गाळीगुलज करते। आज मैच चतुर्थ दिन में पुणि थे सिराज के प्रति वर्ण वैषम्य आक्षेप करते। दर्शकों एभली आचरण को ट्विट कर कड़ा निंदा कर विराट कोहली। से कहते वर्ण वैषम्य आक्षेप ग्रहणीय नुहे, यह अभद्रामीर चरम सीमा टपिछि, दोषी विरोध में कार्यानुष्ठान दावी करपरी। मोहम्मद सामी, वीरेन्द्र सेहवाग, वीवीएस लक्ष्मण, हरभजन सिंह, इरफान पठान भली खेलाड़ी एभली अशोभनीय आचरण को कड़ा भर्त्सना कर क्रिकेट दुनिया में प्रतिक्रिया प्रकाश पाई। सेपटे सिडनी टेस्ट जितवापी भारत आगे 407 रन्र टार्गेट देछि ऑस्ट्रेलिया। विजय ठारु एबे भी 309 रन पछरे रहिछि टीम इंडिया। ब्यूरो रिपोर्ट, कलिंग टीवी। नागपुर अपराधी सह संप्रक्ति नै ओडिसा रो जणक उठाई नेला मुंबई एटीएस रो नागपुर ब्रांच। गतकाली रात रे एटीएस रो नागपुर ब्रांच एसआई आशीष ठाकुर को नेतृत्व रे आसीतिबा टीम जयपुर सदर थाना कोलागुडा गांव खगपति पांगी को उठाई नहीं नागपुर जने अपराधी सहित संप्रक्ति नहीं खगपति को उठाई नहीं जना पड़ी। खगपति ना पूर्व अनेक अपराधिक मामला रही बेले से गंजे चालाण में संप्रक्त थी जयपुर एसडीपीओ। गत रात मुंबई एटीएस नागपुर यूनिट गोटे स्क्वाड आसे
ଗଞ୍ଜେଇ ମାଫିଆ ରିଲେଟେଡ୍ ଏକ ଗୋଟେ କେସ୍ ପାଇଁ ସେମାନେ ଆସିଥିଲେ। ନାଗପୁରରେ ଗୋଟେ ବ୍ୟକ୍ତିକୁ ସେମାନେ ଆରେଷ୍ଟ କରିଥିଲେ, ଯାହାର କି ଲିଙ୍କ୍ ଏଠି ଆମର ଜୟପୁର ସାରଦା ସଦର ଥାନାରେ ଥିବା କ'ଣ ଏକ ବ୍ୟକ୍ତି ସହିତ ଥିଲା। ତେଣୁ କରିକି ତାକୁ କାଲି ରାତିରେ ଆରେଷ୍ଟ କରିକି ସେମାନେ ତାଙ୍କ ହେଫାଜତରେ ନେଇଛନ୍ତି। ଯେଉଁ ବ୍ୟକ୍ତିକୁ ଏଟିଏସ୍ ନେଇଯାଇଛନ୍ତି ତାଙ୍କ ନାମରେ ପୂର୍ବରୁ ଆପରାଧିକ ମାମଲା ରହିଛି। ବ୍ୟାପୁଛି ବର୍ଡ ଫ୍ଲୁ, ସପ୍ତମ ରାଜ୍ୟ ଭାବରେ ବର୍ଡ ଫ୍ଲୁରେ ପ୍ରଭାବିତ ହୋଇଛି ଉତ୍ତରପ୍ରଦେଶ। ମୃତ ପକ୍ଷୀ ନମୁନାରୁ ସଂକ୍ରମଣ ଚିହ୍ନଟ ହୋଇଛି। ପୂର୍ବରୁ କେରଳ, ମଧ୍ୟପ୍ରଦେଶ, ରାଜସ୍ଥାନ, ହିମାଚଳ ପ୍ରଦେଶ, ହରିୟାଣା ଓ ଗୁଜରାଟ ପ୍ରଭାବିତ ହୋଇଥିଲା। ଦିଲ୍ଲୀ ଓ ଛତିଶଗଡ଼ରେ ମଧ୍ୟ ବାର୍ଡ ଫ୍ଲୁ ଆଶଙ୍କା। ମୃତ ପକ୍ଷୀ ନମୁନା ପଠାଯାଇଥିବା ବେଳେ ରିପୋର୍ଟ ଆସିନାହିଁ। ଗୋଟିଏ ପରେ ଗୋଟିଏ ରାଜ୍ୟ ପ୍ରଭାବିତ ହୋଇଥିବା ବେଳେ ହଟ୍ସ୍ପଟ୍ ଅଞ୍ଚଳଗୁଡ଼ିକୁ ନଜର ଭିତରେ ରଖାଯାଇଛି। ଦିଲ୍ଲୀରେ ଜୀବନ୍ତ ପକ୍ଷୀ କିଣିବା ଉପରେ ବ୍ୟାନ୍ ଲାଗିଛି। ସେହିଭଳି ଘାସିପୁରର ବଡ଼ ପୋଲ୍ଟ୍ରି ମାର୍କେଟକୁ 10 ଦିନ ପାଇଁ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ବନ୍ଦ କରିଦିଆଯାଇଛି। ରାଜ୍ୟମାନଙ୍କ ସହିତ ନିୟମିତ ଯୋଗାଯୋଗରେ ଅଛନ୍ତି କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର। ଚିକେନ୍ ବ୍ୟବସାୟକୁ ପ୍ରଭାବିତ କରୁଥିବା ଗୁଜବକୁ ପ୍ରତିହତ କରିବାକୁ ମଧ୍ୟ ରାଜ୍ୟମାନଙ୍କୁ କୁହାଯାଇଛି। अभी लखनऊ में ऐसी कोई संभावना भी मालूम नहीं हुआ है, लेकिन इसके बाद भी हम पूरी सतर्कता के साथ पूरे जू को, पूरे डिवीजन को कह दिया गया है कि कोई भी बात होगी जो हमारी जवाबदेही जिम्मेदारी है, पूरी सतर्कता के साथ हमारा विभाग PCCF और उनकी पूरी टीम इस पर काम कर रही है। मुझे पूरा भरोसा है कि माननीय उत्तर प्रदेश की सरकार ने जिस सतर्कता सजगता के साथ काम कर रही है, बर्ड फ्लू पर जल्दी ही काबू पा लेंगे। विदेशी पक्षी जो माइग्रेटरी बर्ड्स आते हैं उन्हीं के द्वारा फैलता है, उस पर भी पूरी तरीके से रोक लगा दी गई है। मैं समझता हूँ कि PCCF वाइल्ड लाइफ भी यहाँ पे हैं। भारत सरकार की गाइडलाइंस के अनुसार 24 नवंबर को ही हमारे वाइल्ड लाइफ विंग से पूरे प्रदेश को अलर्ट जारी किया गया था कि बर्ड फ्लू का इस साल भी जो हमको उपाय करने होते हैं उनको पूरी तरह से पालन किया जाए। सामान्यतः बर्ड फ्लू जो प्रवासी पक्षी आते हैं, माइग्रेटरी बर्ड्स आते हैं, उनसे फैलने की संभावना होती है और चिड़ियों में ही ये बीमारी पहले फैलती है, लेकिन ये आदमियों में भी आ सकती है। इसका एक खतरा होता है अगर ऐसे चिड़ियों का, ऐसे बर्ड का प्रयोग किसी रूप में किया जाता है। ବିବାହର ବନ୍ଧନ ପବିତ୍ର ଓ ଅତୁଟନୀୟ, ଏହି ବନ୍ଧନକୁ ସେଲିବ୍ରେଟ କରନ୍ତୁ ଲାଲଟେନ୍ ଜୁଏଲର୍ସର ୱେଡିଂ କଲେକ୍ସନ ସହିତ। ଆଉ ପାଆନ୍ତୁ ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ଗୋଲ୍ଡ ଜୁଏଲରୀର ମେକିଂ ଚାର୍ଜେସ୍ ଫ୍ଲାଟ୍ ରୁପିଜ୍ 375 ପର୍ ଗ୍ରାମ, ଡିଜାଇନର ଗୋଲ୍ଡ ଜୁଏଲରୀର ମେକିଂ ଚାର୍ଜେସ୍ ଫ୍ଲାଟ୍ ରୁପିଜ୍ 475 ପର୍ ଗ୍ରାମ, ଏବଂ ଆଣ୍ଟିକ୍ ଆଣ୍ଡ ଟେମ୍ପଲ୍ କଲେକ୍ସନ ଗୋଲ୍ଡ ଜୁଏଲରୀର ମେକିଂ ଚାର୍ଜେସ୍ ଫ୍ଲାଟ୍ ରୁପିଜ୍ 575 ପର୍ ଗ୍ରାମ। ତା ସହିତ ଡାଇମଣ୍ଡ ଜୁଏଲରୀ ଉପରେ ପାଆନ୍ତୁ ଫ୍ଲାଟ୍ 20% ଅଫ୍, ସିଲ୍ଭର ଜୁଏଲରୀର ମେକିଂ ଚାର୍ଜେସ୍ ଉପରେ ଫ୍ଲାଟ୍ 50% ଅଫ୍, ବ୍ରାଣ୍ଡେଡ୍ ୱାଚେସ୍ ଉପରେ ପାଆନ୍ତୁ ଫ୍ଲାଟ୍ 15% ଅଫ୍। ତର୍ତ୍ତାବଳୀ ଲାଗୁ। ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ ଲାଲଚିନ୍ ଜୁଏଲର୍ସର ଇଷ୍ଟର୍ନ ଇଣ୍ଡିଆର ସବୁଠୁ ବଡ ଶୋରୁମ୍ ରଘୁନାଥପୁର, ମାଷ୍ଟର କ୍ୟାଣ୍ଟିନ ଏବଂ କ୍ୟାଣ୍ଟନମେଣ୍ଟ ରୋଡ୍ କଟକ। ଫ୍ରଷ୍ଟ ଫ୍ରି, ସ୍ମାର୍ଟ କମ୍ପ୍ରେସର, କନ୍ଭର୍ଟେବଲ ଫ୍ରିଜର, ଗୋଟେ ବର୍ଷ ୱାରେଣ୍ଟି, ନୂଆ ଫ୍ରିଜ, ଅଙ୍କିତର ନା ତୁମର, ସବୁ ଜିନିଷ ବିଷୟରେ 4ଟି ପଏଣ୍ଟ କହିପାରିବି। ତେବେ ଏହାର ବି 4ଟି ପଏଣ୍ଟ ଜାଣିଥିବ। ଲୁଣ ତ ଲୁଣ ହୋଇଥାଏ, ଆଶୀର୍ବାଦ ଲୁଣ ଅଲଗା ହେଇଥାଏ। ମୁଁ କହୁଛି ଏହାର 4ଟି ପଏଣ୍ଟ, ସପ୍ତାହ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସୋଲାର ଏଭାପୋରେଟେଡ, 100 ମାତ୍ରାରେ ଆୟୋଡିନ, 2 ଷ୍ଟେପ୍ କ୍ଲିନିଂ ପ୍ରୋସେସ ଏବଂ ମଏଶ୍ଚର ଲକ୍ ପ୍ୟାକେଜିଂ, ଆଶୀର୍ବାଦ ଲୁଣ 4 ଷ୍ଟେପ୍ ଆଡଭାଣ୍ଟେଜ ସହିତ। ଯାହାର ଜନ୍ମ ଏ ଖୋଲା ଆକାଶରେ ଉଡିବା ପାଇଁ, ତାକୁ କଣ ସୁନା ପଞ୍ଜିରରେ ବାନ୍ଧି ରଖିପାରିବେ? ଆଉ ଗୋଟେ ସାଇକେଲ କିଣିଦେବ। ଜଣେ ନିହାତ ଜଣେ ପାଳ, ଏମାନେ କ'ଣ ପରସ୍ପରକୁ କହିପାରିବେ? ତୋ ପାଇଁ ମୁଁ ଆଉ ମୋ ପାଇଁ ତୁ। ଆସନ୍ତାକାଲି ସନ୍ଧ୍ୟା 7:30 କେବଳ ସି ସାର୍ଥକରେ। ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ଇନ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ୱିଥ୍ ସେଫ୍ ଆଣ୍ଡ ନ୍ୟାଚୁରାଲ ଫର୍ମୁଲା, ମୁଭ୍ ଆସାନ, ଦର୍ଦ ମିଟାନା ଅର୍ ଆସାନ। ଜାମ୍ମୁ କାଶ୍ମୀରରେ ସୁଡ଼ଙ୍ଗ ଖୋଳି ଲୁଚି ରହୁଛନ୍ତି ଆତଙ୍କବାଦୀ। ପମ୍ପୋର ଅଞ୍ଚଳରେ ଏଭଳି ଏକ ସୁଡ଼ଙ୍ଗ ଠାବ କରିଛନ୍ତି ଯବାନ। ଗୁହାଳ ଭିତରେ ଏହି ସୁଡ଼ଙ୍ଗ ତଡ଼ା ଯାଇଥିଲା। ତା ଭିତରେ ଲସ୍କରେ ତୋୟବା ଆତଙ୍କବାଦୀ ଲୁଚିଥିଲା। ଆତଙ୍କବାଦୀକୁ ଗିରଫ କରିବା ସହ ଅସ୍ତ୍ରଶସ୍ତ୍ର ଜବତ କରିଛନ୍ତି ସୁରକ୍ଷା ବାହିନୀ। 26 ରାଉଣ୍ଡ ଗୁଳି ଓ AK-47 ରାଇଫଲ ଜବତ ହୋଇଛି। ସୂଚନା ପାଇ ଆର୍ମି ଓ ସିଆର୍ପିଏଫ୍ ଯବାନଙ୍କ ସହ ସ୍ଥାନୀୟ ପୁଲିସ୍ ମିଳିତ ଅପରେସନ୍ କରିଥିଲା। ଇତିହାସ ରଚିବାକୁ ଐତିହାସିକ ଉଡ଼ାଣ। ସାନ୍ଫ୍ରାନ୍ସିସ୍କୋରୁ ଯାତ୍ରା ଆରମ୍ଭ କରିଛନ୍ତି ଏୟାର ଇଣ୍ଡିଆର ମହିଳା ପାଇଲଟ। ସାନ୍ଫ୍ରାନ୍ସିସ୍କୋ ସ୍ଥାନୀୟ ସମୟ ଶନିବାର ସନ୍ଧ୍ୟା 8:30 ଉଡ଼ାଣ ଭରିଛନ୍ତି। ଆସନ୍ତାକାଲି ଭାରତ ବେଙ୍ଗାଳୁରୁରେ ଅବତରଣ କରିବେ। ଉତ୍ତର ମେରୁ ଉପରେ ଆଟ୍ଲାଣ୍ଟିକ୍ ରୁଟ୍ ଦେଇ ବେଙ୍ଗାଳୁରୁରେ ପହଞ୍ଚିବେ। ଏୟାର ଇଣ୍ଡିଆ ଫ୍ଲାଇଟ୍ ନମ୍ବର ଏଆଇ
176 रे एही दीर्घतम रूट रे यात्रा करूछंती महिला पायलट 17 घंटा रे अतिक्रम करिवे 16000 किलोमीटर आकाश पथ उत्तर मेरु उपरे विमान उड़ाइबा चैलेंजिंग होइथाय एही चैलेंज को ग्रहण करिछंती एयर इंडिया रो पायलट विमान रो समस्त क्रू मेंबर मध्य महिला अछंती सान फ्रांसिस्को रो उड़ान भरिबा परे बेसामरिक विमान चलाचल मंत्री हरदीप सिंह पुरी ट्वीट करी कहिछंती प्रथम इतिहास रचिबो आमो नारी शक्ति कबिला महाराष्ट्र पूर्वतन मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस का सुरक्षा महाराष्ट्र सरकार फडणवीस और तांका परिवार रो सुरक्षा ह्रास करिछंती केंद्रमंत्री रामदास अठावले एमएलएस मुख्य राज ठाकरे राज्य बीजेपी मुख्य चंद्रकांत पाटिल पूर्वतन मुख्यमंत्री नारायण राणे को सुरक्षा मध्य कमाय दिया जाय छि जीवन प्रति केते विपद रही छि ताकु दृष्टि रखी सुरक्षा कमाय दिया जाय थिबा महाराष्ट्र सरकार कहिछंती अन्य पटे शत्रुघ्न सिन्हा उपमुख्यमंत्री अजित पवार समेत किसी नेता सुरक्षा को बढ़ाई दी जाएगी यह दुर्भाग्यजनक और राजनीतिक आक्रोश बोली कहते देवेंद्र फडणवीस देखिए मैं प्रदेश का अध्यक्ष था तब भी मैंने कभी सुरक्षा नहीं ली थी पहली बार मुझे सुरक्षा मिली वो मुख्यमंत्री बनने के बाद मिली और उसके बाद याकूब मेमन की फांसी के बाद और जो नक्सलवादी कार्रवाइयां हुई उसके बाद जो थ्रेट परसेप्शन था उसके आधार पर उसको दिया गया था पिछले साल भी उसी प्रकार के इनपुट्स आए थे और मुझे ऐसा लगता है कि कोई भी सुरक्षा या थ्रेट परसेप्शन के आधार पर देनी चाहिए अभी सरकार में राजनीतिक आधार पर वो दी जा रही है कई लोगों को थ्रेट परसेप्शन नहीं है उनको बढ़ाकर सुरक्षा दी जा रही है लेकिन मेरी कोई उसके बारे में तकरार नहीं है मुझे ऐसा लगता है कि सरकार को जो निर्णय लेना है ले विरोधी पक्ष के नेता हो या कांग्रेस के हो या राष्ट्रवादी के हो या शिवसेना के हो इनके बारे में एक वरिष्ठ 5 अधिकारियों की कमेटी बनाई गई थी और उसमें उनको मैंडेट दिया गया था कि थ्रेट परसेप्शन के हिसाब से उस कमेटी ने रिपोर्ट देना चाहिए और जिसको थ्रेट परसेप्शन है उसके हिसाब से कौन सी सिक्योरिटी देना है उसके बारे में भी उनको बताया गया था उस हिसाब से रिपोर्ट आने के बाद में थ्रेट परसेप्शन के हिसाब से कमिटी का रिपोर्ट आने के बाद में उस प्रकार का आदेश राज्य शासन ने निकाला है लद्दाख सियाचिन भली बरफांचल रहुतिबा भारतीय जवान को पाई उष्म उपकरण विकसित करिछि डीआरडीओ यार ना रहिछि हिम तापक अत्यधिक ठंडारु एहि उपकरण जवान को सुरक्षा देबो लद्दाख भली अंचल रे हिम दाह ओ सर्दी भली ठंडा जनित पीडार शिकार होइथांती जवान एहि उपकरण एथिरु सुरक्षा देबो 420 कोटी टंकार एहि उपकरण तयारी करबाकु आर्मी पक्षरु कहा जायछि ठंडा अंचल रे रहुतिबा समस्त आर्मी जवान ओ आईटीबीपी जवान को पाई एहि उपकरण तयारी हेबो This is a flexible bottle, water bottle, which we have designed for operations. We have an integrated detachable water filter into this. And it's a flexible bottle. It can withstand temperature from minus 50 to 100 degree temperature. And you can use any water. You can filter it through this. And you can drink water like this. And suppose if you do not want to filter the water, you can remove this filter. चासिंको पई कुस्ती प्रतियोगिता प्राय 1.5 मास हेब दिल्ली रे आंदोलन छोडाइथिबा चासिंको सम्मान जणाई गाजीपुर सीमा रे आज कुस्ती प्रतियोगिता होईछि किसान केसरी दंकल नारे प्रतियोगिता रा आयोजन होईतिला एतरे प्राय 50 जण प्रतियोगी अंश ग्रहण करथिले उभय महिला ओ पुरुष वर्ग रे प्रतियोगिता होईतिला उत्तर प्रदेश पंजाब दिल्ली हरियाणा ओ राजस्थान रो कुस्ती योद्धा को ए प्रतियोगिता को आमंत्रण करा जैथिला अनेक जणासुणा कुस्ती योद्धा एतरे अंश ग्रहण करथिले सरकार को ये चेताना चाहता हूँ कि अगर उसके दिमाग में ये गलतफहमी हो यहाँ पर सिर्फ किसान बैठे हुए हैं तो उस गलतफहमी को अपने दिमाग से निकाल दे अब हमारे देश का वो युवा अब वो जागरूक हो चुका है कि सरकार को आने वाली 26 जनवरी को ये बता देगा कि किसान किसान इनके साथ दो जवान भी जुड़े हुए हैं प्रधानमंत्री जी ने उनके लिए संवेदना प्रकट करी कि भाई गलत हुआ वहाँ से तो हमारे 70 आदमी यहाँ से इस आंदोलन में शहीद हो लिए तो क्या प्रधानमंत्री इस तरह की बात नहीं कर सकते दो शब्द उनके प्रति नहीं कह सकते कुछ तो कहीं ना कहीं तो ऐसी ये तो बात हो रही है किसानों के सम्मान में कितनी उनके दिल में कितनी वाह है बातचीत कितनी जगह है बातचीत में भी
इतना विशाल जनसमूह यहाँ से हो रहा, कई लाख आदमी इकट्ठे हो रहे। समस्त सोची भारत आ 10 कोईटी रखुचु अधिक खबर अपडेट पई हमरो सोशल मीडिया साइट को जे देखि परिबे www.kalingatv.com एवं कलिंगा टीवी रो ट्विटर यूट्यूब ओ फेसबुक सह अपडेट रहु। नमस्कार। सह प्रायोजक रिच एक्सपर्ट रिच क्रीम एही कलर रे अछि जत्न रजिस्टर करंतु निजे अनुभव करंतु ओडिया मैट्रिमनी Brulac Quick Dry, PUNML Foam, Jensen and Nicholson Paints. Bikini round thanta, tebe tamme kon kar thanta? Of course yes, because jemitiya bikini mu carry kari paribi, might be okay samti carry mu kari pare. Brand ko tebe ke hi customer tumo ko line mai samti. I'm very pretty bagman. Mane ko tum mar thibe ke nai? Me hu naro, Susmita Sen ko bhali hebabu chahunchoge. Yes. बाहर परे स्वामी माने अनरोमांटिक हो जाती थी।